साथियों, आज घर पर दादी और दादाजी आने वाले हैं, तो सुबह से ही मम्मी और पापा दोनों उनके स्वागत में लगे हैं। हालांकि ज्यादातर बच्चों के फेवरेट दादा और दादी जी ही होते हैं, जो कि मेरे भी है, क्योंकि उनके रहते आप कितनी भी शैतानियां कर लो, ना तो पापा की डांट पड़ती है और ना ही मम्मी मारती है। वैसे दादा और दादी की खास बात है उनकी कहानियां, जो कि जीवन में कुछ न कुछ सिखाती है। दादा दादी बच्चे के जीवन में भावना प्रदान करते हैं। वे पीढ़ियों के बीच एक पुल का काम करते हैं, जो अतीत, वर्तमान और भविष्य को जोड़ती है। दादा दादी के आने से मम्मी पापा दोनों ही झूम उठे और मैं इतनी खुश थी कि शब्दों में बयान नहीं कर सकती। रुक जा बच्चे, ये लड़की बहुत मेहनत कर रही है, तो अभी इसकी वीडियो को लाइक करो। मैं तुम्हारी सारी दुख दूर कर दूंगी, ये मेरी वचन है। वैसे आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट में बताएं।